रिया जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। मैंने इस शायरी को बड़े प्यार से सिर्फ आपके लिए लिखा है। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करते हैं। जादू है तेरी हर एक बात में, कि रिया जी जादू है तेरे हर एक बात में। याद बहुत आती है दिन और रात में, कल जब मैंने देखा था सपना रात में, कि कल जब मैंने देखा था सपना रात में, तभी तुम्हारा हाथ था मेरे हाथ में।